हाँ भाई बता नहीं क्या मजाक नहीं कर रहा हूँ, मगर बहुत अच्छा इंसान था बेचारा। बस कंप्लीट। आवाज नहीं आ रही है। डीजल डीजल से 11 पेट्रोल डुलू पेट्रोल से माल है इधर आएगी इधर आएगी राउंड है राउंड आदिल क्या कर रहा है? फेमस होने का झारखंड हलवे। आप समझा मतलब अब साइड वीडियो बना रहा तू है। हाँ क्या करे साइड बैग बोलो बोलो जो खोलना चाहिए था वो नहीं खोले, जो नहीं खोलना चाहिए था वो खोल दिया।